मंशा पाशा एंड जुनेद खान. वेलकम टू अ गेम ऑफ वेयर नॉट रियली स्ट्रेंजर्स. आर यू गाइस एक्साइटेड? सॉर्ट ऑफ एक्साइटेड, सॉर्ट ऑफ स्केयर्ड. एक्साइटेड. मंशा, जुनेद के बारे में सबसे अजीब चीज क्या है? जुनेद देख के नहीं खाएगा, वो खाएगा और फिर वो कॉन्शियस होगा अपने वेट के लिए, सो ही विल ट्राई अदर रेमेडीज कि यू नो गरम पानी पी लूं, ये कर लूं, ये कर लूं, ताकि ज्यादा जिम चला जाऊं, ताकि वो चढ़े ना मुझ पे. सो दैट्स द अजीब पार्ट, बिकॉज़ वेट कॉन्शियस पीपल लुक आफ्टर देयर डाइट, बट यू डोंट. आई कांट. ही लव्स टू ईट. या जुनेद, व्हाट टैटू वुड मंशा गेट? यू विल गेट अ जिब्स ऑन योर नेक. अल्लाह, जिब्स. वो तो मैं कभी ना कहूं. यू नो दे से इट्स द किस ऑफ डेथ to get your partner's name tattooed. They say that relationship is meant to fail. No, but ab to wo bhi ho jate hai na, ab to kya tattoos remove bhi ho jate hain. Ha, that's true. That so, makes it easy. But I mai kabhi kisi ka naam na dikhaun. That's like maybe more like something more girly, feminine. Flower, star, something lame like that. Sahi. You know, jiska koi maine hai. Care bear. Haan. I used to love care bears. As a kid, dekhe the bachpan mein. Of course, sabne dekhe. Yeah. Mansha, what do you wish Junaid did more of? I wish he spoke more. Acha? News anchor hota main? Nahi. But baatein aur karta. Ye baatein nahi karta Junaid. Aapko usko baith ke karna hota hai ki oh, you have to make conversation with him. He's quite quiet in that way. Ye main bhi ye wish karta hu ki main bhi ye zyada karu. Haan. Yeah, I think uske Junaid ke sath you have to be the one to converse with him. Haan, so, you know. Junaid, what do you think is Mansha's go-to karaoke song? We had an entire session. उसमें हमने कौन से गाने गाए थे? तुम हो वही दिल ने जिसे अपना कहा, तू है जहां, मैं हूं वहां. Yeah, that's probably a good go-to karaoke song. Mansha, Junaid बचपन में क्या बनने की ख्वाहिश रखते थे? Junaid plays a lot of cricket. So I'm guessing के बचपन में maybe cricketer. और नहीं, बचपन में अब क्रिकेट भी था ऑफ कोर्स, लेकिन मैं आई वाज अ टेबल टेनिस का चैंपियन एंड बास्केटबॉल आई यूज्ड टू समथिंग इन स्पोर्ट्स. राइट, आई वाज राइट. हां, इस हद तक तो मैं जीती. ट्रू. हां, तो स्पोर्ट के हद तक तो यू बचपन में. हां, स्पोर्ट्स, टेबल टेनिस, बास्केटबॉल. ही इज क्वाइट एथलेटिक एंड स्पोर्टी, सो आई अस्यूम्ड कि वो ही कुछ होगा. जुनेद, मंशा का सेलिब्रिटी क्रश कौन है? कोई लोकल है क्या? नहीं. कोई इंडियन है क्या? नहीं. हॉलीवुड है? हाँ. टॉम क्रूज? नो. ब्रैड पिट? नो. लियोनार्डो डिकैप्रियो? माइकल फासबेंडर. हे, माइकल फासबेंडर. ओके. मैग्नीटो. मंशा, व्हाट अजम्पशन डिड यू मेक अबाउट जुनेद दैट टर्नड आउट टू बी फॉल्स? इनिशियली जुनेद वाज वेरी गार्डेड, स्नूटी. आई डिडंट थिंक यू वर स्नूटी. आई थॉट यू वर वेरी कॉन्शियस ऑफ योर सराउंडिंग्स. दैट्स ट्रू. हां. सो वेरी कॉन्शियस ऑफ योर सराउंडिंग्स. लाइक तो it was an assumption I made, but I felt like it was a correct assumption. And yeah, then true. Later on, he changed as a person. He became a lot more comfortable in his skin, yeah. Or at least he pretended to be comfortable. So that way, he came out much more open as a person. So yeah. When he changed, my assumption changed. Yeah. Junaid, do you think Mansha has ever had her heart broken? बिल्कुल है. देखिए, जो लोग होते हैं जो के बड़े कंपोज्ड होते हैं और जिनकी बातों में वजन होता है और जो हर चीज़ के बारे में एक ओपिनियन रखते हैं, वो उनका दिल टूटा होता है. सो शी इज़ नॉट नाइव एट ऑल. शी नोज़ अबाउट स्टफ, शी नोज़ अबाउट पीपल. सो वो ऐसा ही होता है जब आपका दिल टूटा हो, है ना? शायद. मंशा, वो एक क्या कॉम्प्लीमेंट है जो जुनेद को सबसे ज़्यादा सुनने को मिलता है? अभी तो जॉगर्स पे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट है. दिस वन गाय at one of the universities we went to was obsessed with Junaid's shoes. Bar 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 bar. So I think tasveer bhi li na joote ki. I think probably on what you're wearing is a compliment that you really get. I do get that. I think because Junaid has a quite a trendy sense of style aur ladkon ko bada pasand aayega, to ladke sare aake poochte honge ye joote aapne kahan se, ye cheez aapne kahan se dikha. Junaid, what do you think makes Mansha feel the most awkward in social situation? लोग हों जो कि बहुत लाउड किस्म के लोग हों, शायद दैट मेक यू ऑकवर्ड. बैंग मनी, या लाउड पीपल मेक मी ऑकवर्ड. दैट्स हाउ डिड यू नोटिस दैट? क्योंकि आई थिंक आई कैन रिलेट टू द सेम.
आई थिंक कुछ चीजें जो मुझे तुम्हें बड़ी कॉमन लगती हैं मुझे अपने अपने और तुम में. हां दिस वाज वन ऑफ दोस थिंग्स. या मंशा कहे दिल जिधर में जुनैद का फेवरेट सीन कौन सा है. आई डोंट नो व्हिच इज जुनैद्स फेवरेट सीन. तो बताओ ना चाहिए था. हां हां आई थिंक द एक्शन सीक्वेंसेस देन. ओह ओके देयर वी गो. हां ठीक है दोस आर हिज फेवरेट सीन. हां जुनैद कहे दिल जिधर में मंशा के कैरेक्टर को तीन इमोजीज इस्तेमाल करते हुए आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे. तीन इमोजीज कॉलेज वाली लाइफ में तो जो ये वाला इमोजी स्माइल वाला और फिर जो वो कन्फ्रंट करी होती है इसको तो वो वाला इमोजी और एक डांस वाला भी तो है. हाँ डांस वाला भी. मंशा एंड जुनैद ऑन अकाउंट ऑफ थ्री One word to describe each other. 3, 2, 1. Calm. Opinionated. Thank you for playing a game of We Are Not Really Strangers with us. See you next time. Bye. We hope you liked this video, so don't forget to like, subscribe and share. And comment below.